का है। ठीक है, ठीक, बोलिए। मेन तो सबसे बड़ी हम लोग ये इंडियन कंपनी है और पुरानी है, ऑलमोस्ट 50-60 ईयर्स। और ये लोग का एक खास बात ये है कि जो रबड़ क्वालिटी एमआरएफ यूज़ करती है वो सबसे प्योरेस्ट फॉर्म का रबड़ यूज़ करती है। इसके लिए इनका जो रोड पे जो घिसावट होता है वो कम होता है बाकी ब्रांड से तुलना। आप इससे जो चीपर ब्रांड में जाएंगे, मैं नाम नहीं लूँगा, हाँ, तो उनमें आपको ये टायर दिखने में तो सारे सेम ही होते हैं, बट मेन होता है इसके अंदर का कंपाउंडिंग और रबड़, वो आपको एमआरएफ में सबसे बेहतर से बेहतर ये। बाकी हाँ, कोई चीज़ का जैसे खराब, जैसे आप बताएं, कहीं कहीं हमारी रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि हमें इसको टाइम टू टाइम चेक करना, हवा चेक करना, या अगर कहीं इसमें पंक्चर है और लीक हो रहा है तो भी उसे रिपेयर कराना। तो वो एक ओनर रिस्पॉन्सिबिलिटी भी है, जैसे सेम कंपनी की रिस्पॉन्सिबिलिटी।